बढ़ा देता है कि नहीं, यही में गलती करते। हाँ बोला बोला जो बोले ला सब बोला। हाँ ओकरा कहना है ना तो बालू चालू कर, न तो हो तो बवाल। बालू चालू होगा कहिया होगा भाई, तो पूरा मर जाएगा तो आवेगा तो पूरा फोटो लेके अपना दिमाग में पूरा एकदम अपना बहन से जितना पावर है तो सब लेके आवेगा। फोटो लेके नहीं होता है, ऊपर होता है ना कि जी बिल्कुल। ओकरा बहन से एगो आता है एगो गाड़ी, वो फोटो देगा, ओकरा फोटो बहन से समझ लो। ऐसा मत को गरीब आदमी के इतना गरीब आदमी के तो फल रहा हो, ऐसे तो मत नहीं जाएगा। गरीब से बहन जी नहीं रहा। क्या दिक्कत आ रहा है? दिक्कत कुछ है वही खाए बड़ा पथ है। अब कुछ का एकला पाँच कंदी वाला 14 कलम मतारी के चोरी जाके ओकरा से पूछो अनित से ओकरा पहुंचेना छोड़ के उन्हें पकड़े। तो मानिए था लालू ना, लालू बढ़िया था उधर ठीक था, कभी बालू नहीं आलू महंगा होता। 10 रुपये पसेरी 14 रुपये पसेरी आलू बिकता था, अब कैसे बिक रहा है? कुछ करेगा, कुछ नहीं कर रहा है, गरीब के मार रहा है। थोड़ा कचिया तू अब गैला ऐसे में सूत गैला, लोग आदमी कैसे कहाँ जी रहा। ठंडा के मौसम देखा थे रजाई पहन के सूत गए। कहाँ घर है तार बगल वाला? अते का पुलिस ना ना घबरा मत तू। हम घर देख के पहुंचे को देख लिया इंदिराबाद पहुंचे भूल में जाए ना तेरा मतारी के रंडी के चदल बहिन एकरा कौन बहिन चो दे दल एकरा बहिन चो बनेला। तू तो बहिन चो तेली के बहिन चो तेली है और तेली वाला काम करिए बात के नीतीश साहब। नीतीश कुछ किया, कुछ नहीं किया। बिहार के मुख्यमंत्री कुछ नहीं किया, बालू बंद कर दिया। हम तो बहन से हम कल जानते हो सूखा रोटी खाए हैं और 4 गो बाल बच्चा है। हम अपना मिला के 5 गो फौजी कर रहा है। बहन से घर में खाना नहीं है, बालू है नहीं तो हम लेबर है, हमारा नौकरी है। अब नीतीश कुमार यही कहा है कि बहन से बिहार में जो है बहन से इतना बजट देख रहा है 7वां लागू पैदा कर दिया लौड़ा के, तो हम जवान नहीं तो हटा के हमें ले लो। देख लो बहन से बिहार में पुलिस बूढ़ा के पुलिस लगा दिया है। तो हाँ बूढ़ा के बोले हमारी जवान नहीं है, अनपढ़े हैं तो ये 8वां पास है, 8वां पास है बिहार में नहीं है। सब नहीं जानते ये सब गरीब आदमी के नहीं जानता। पहले अब बेटा को जवान बेटा है नहीं मिला खाना, बाल हो गया खाना लाओ है ना, तो हम कहाँ से लाओ? बालू है तो हम कहाँ से कमा के दूँ? कहीं तो एक समझ में नहीं ना आ रहा। खीस में दारू पी लिया, अच्छा ठीक है, समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन एकदम गलती बोले सा मना बबुआ एक छोटा पटना 11 सुन लो, कान खोल के बोले सुन। लेकिन ऐसा मॉडल देखिए जरा 7वां लागू कर दिए हैं ओकरा कम से कम 8वां पास के नहीं नौकरी लगा सकता है। हटाओ सब 5 लागू, 5 कमाल लेकर नहीं है अभी है नहीं जमा लेकर भाई जो बिहार में जो मर रहा है नहीं है। पुलिस के आज हम देखे आज का पुलिस जांच नहीं करवा रहा है, कुछ नहीं कर रहे, कुछ कर रहा है। हम 10 रुपये के ओकरा बैठो महंगा बैठो रख ले पुलिस में वही पुलिस के नाम पर बैठे कलाओ खाओ हमारा
तो काहे ला वोट दिलिए? कमल छाप, लवड़ा छाप। जान लीजिए सर, ऐसा दीजिए कि हम है अभी पुलिस अभी तो ऐसा तो होगा है ना कि धर नहीं सकता। हमने के उसको 7वां तो लागू खत्म